नाखून टूट गया पूरा। ओए शिट यार, बहुत दर्द हो रही है। 10 नाखूनों में से मेरे 9 नाखून रह गए। उसके वो रही वाटरफॉल, दिखाता हूँ, रुको आप लोगों को। ये देख रहे हो, ये वाटरफॉल है। इधर छलांग मारो। तो छलांग दे। आजा आजा। शिट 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 शिट, खुदा की कसम मुझे रोना आ रहा है। क्यों? क्योंकि नीलवाहा के और कलर कहार के जो डीसीओ साहब हैं, उन्होंने 3 दिन ईद के हर टूरिज्म स्पॉट बंद किया हुआ है। जहाँ जहाँ पे नहाने वाला सीन है, जहाँ जहाँ पे वाटरफॉल्स या लेक्स हैं, वो उन्होंने बंद की हुई। और इस बात का किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। जो बेचारे इतनी दूर से पेट्रोल लगा के अपनी नींदें हराम करके आ रहे हैं, उनको सिर्फ चक्कर पड़ रहा है और वो यहीं से वापस जा रहे हैं। 2 बंदे उनके वहाँ बैठे हुए हैं और 2 बंदे, ये ट्रैक है, यहाँ से नीचे जाके वाटरफॉल आती है। 2 पुलिस वाले नीचे बैठे हुए हैं, नीचे जाने ही नहीं दिया जा रहा। और इसको बंद करने की वजह ये बताई जा रही है कि रिसेंट यहाँ पे 3 बच्चे डूब के मर गए हैं। लेकिन अब ऐसे तो वापस मैं नहीं जाऊँगा। ट्राई तो मैं पूरी करूँगा किसी ना किसी तरीके से जाने की, क्योंकि बहुत दूर से आया हूँ। मेरी तो अम्मा ने मेरा मजाक बना बना के मार देना। ये यहाँ का एक दोस्त हमारा बन गया, तो ये हमें एक डंकी का रास्ता बताएगा। है दोस्त? करते हैं, कुछ करते हैं। जल्दी आ, पीछे लोग देख लेंगे बेवकूफ, जल्दी भाग। डंकी है, डंकी लगेगी आज। ये यहाँ के बेटी हैं जो हमें डंकी लगवा रहे हैं। मेरे जैसा बेवकूफ भी नहीं मिलना जो इधर से उतर, यहाँ से उतर नीचे, जो पाकिस्तान के अंदर ही डंकी लगा रहा है। अब किधर जाना? आगे किधर जाना? ओए ओए, वो वाली कच्ची रोड? ये वाली? यहाँ से आगे कितनी दूर है? आगे तकरीबन है 10-15 मिनट का रास्ता। ओए, आगे भी 10-15 मिनट। और पुलिस वाले कहाँ खड़े हैं? वो नीचे जाते हैं, थोड़ा नीचे खड़े। चल उनको देख लेते हैं। आजा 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 आजा। कंडा चुप गया मुझे, कंडा। ओए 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 ओए। अब जो पहाड़ उतराई है ना, वो ख़त्म हो गई है। अब यही सारा कच्चा ट्रैक है जो सीधा नीचे नीलवा वाटरफॉल जाएगा। मेरी किस्मत ही ऐसी ख़राब है, या पता नहीं मेरी किस्मत में लिखे ही सिर्फ थ्रिल्स हुए हैं। आज से 5 साल पहले जब मैं आया था, तब भी रास्ते बंद थे और कोई ईद शबरात नहीं थी। तब भी रास्ते बंद थे और मैं तब भी यहाँ के लोकल्स के साथ फॉलो करना मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, हम इस मुल्क में सिर्फ महंगाई बर्दाश्त करने के लिए रह गए हैं। ईद के 2-3 दिन जो हमें छुट्टी मिलती है, जब हमने किसी स्पॉट पे जाना है, उससे पहले उसको बंद कर दिया जाता है। पेट्रोल रोज़ महंगा किया जाता है। हम किस लिए रह गए यहाँ पे? सिर्फ खर्चों के लिए। फिर कुछ ना रूल्स ब्रेक करने पड़ते हैं सम टाइम। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। यहीं से जाएंगे। पागल क्या हो गया, डर क्यों रहा है? वो रही वाटरफॉल, दिखाता हूँ, रुको आप लोगों को। ये देख रहे हो, ये वाटरफॉल है। इधर छलांग मारो। तो छलांग दे। आजा आजा, यही रास्ता सारा जाएगा। आजा पागल, बड़ा मजा आएगा नीचे जाके। आजा। आज तो रश भी नहीं है, बहुत कम लोग पहुंचेंगे, मेरे जैसे पागल कम ही है। बात तो सही है। मंजिल तो बहुत करीब आ गई है। ये देखिए, बिल्कुल सामने आ गया वाटरफॉल। लेकिन हमें नीचे आते हुए रास्ते में कोई 20 से 25 लोग मिले हैं, जिन्होंने कहा कि जी वो नीचे नहाने नहीं दे रहे। पुलिस वाले खड़े हैं, वो केस कर रहे हैं। मैंने कहा यार, मैं इतनी दूर, वो उस पहाड़ से मैं उतर के नीचे आ रहा हूँ, वहाँ मैंने जाना है, ऐसे नहीं जाऊँगा। ट्राई तो करके जाऊँगा, अल्लाह खैर करे। 2000 years later. ये देखो, ये भी हमारे साथ नहाएंगी। वहाँ जाना मैंने, वहाँ। अल्लाह, बहुत ही मज़ा आ रहा है। पता क्यों? क्योंकि शोर शराबा कोई नहीं है, बंदा कोई नहीं है यार फजूल बातें ना करो। आओ जल्दी करो, ड्रामे ना कर यार। तुम आओ, कुछ नहीं होता तुम्हें। जल्दी आओ, जल्दी आओ। पैसे पूरे। अल्लाह की कसम, यह ठंडा पानी है और ऐसे लग रहा है किसी भूतिया साइड पे आ गया। कोई बंदा नहीं है, कोई कुछ नहीं है, पहाड़ों के दरमियान बस हम 3 पागल हैं। चल एक मिनट रुक जा। ये वाला, ये ओके चल। आगे हमने जाना है वहाँ पे। अब पता नहीं उसकी गहराई कितनी है। ओए ध्यान से, ओए ओ पागल। पागल, ध्यान से। हमें पत्थर मिल गया। चल। ओए देख, ओए चल। मिल गया पत्थर। अब आगे एक और पत्थर है यहाँ पे, वहाँ तो जाना बस।
चल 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 चल, ध्यान से पाँव रखिए, ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से। ओके आ जाओ चल चल। एक मिनट ध्यान से। ओए ये स्लिप हो रहा है, पत्थर स्लिप हो रहा है। ओके ओके ओके, करीब करीब आ रहे हैं मंजिल के। अच्छा अब सीन ये है कि पत्थर नजर नहीं आ रहा आगे, इसकी जो है फ्लो की झाग बहुत है, रिस्क लेके आगे जाना पड़ेगा। अगर पाँव आ गया तो आ गया, ना आया तो फिर एक आधा गोता लगेगा और बाहर आ जाएंगे। फाइनली वी डिड इट, ये 1 2 3। A few moments later. ओए शिट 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 शिट, गिर गया हूँ यार, नाखून टूट गया पूरा। ओए शिट यार, बहुत दर्द हो रही है। अल्लाह, इधर पाँव कितना स्वेल हो गया यार, पाँव सारा स्वेल हो गया, ये मांस फट गया। आपने ज़िंदगी में बड़े बड़े बोर आदमी देखे होंगे, इसके जैसा बोर कोई नहीं देखा होगा। ये वहाँ बैठा रहा है, वहाँ पे अंदर नहीं गया कि मुझे डर लग रहा है, पानी बहुत गहरा है, पानी बहुत ठंडा है, कोई है नहीं है, मुझे डर लग रहा है। अंदर ही नहीं गया, इतनी दूर से आके इतनी मुश्किल से मैंने इजाज़त ली है रिक्वेस्ट करके उनसे, और ये अंदर ही नहीं गया। ये वापसी का सफ़र मेरे लिए किसी इम्तिहान से कम नहीं है। चला बिल्कुल नहीं जा रहा और पाँव मज़ीद स्वेल होता जा रहा है। और जाना कहाँ है? ऊपर। ये सारा ट्रैक चढ़ना है। अल्लाह अकबर। वहाँ जाना अभी भी। कोई शर्म हया कर, मैं टूटे नाखून सूजे हुए पाँव के साथ चल रहा हूँ और अपना हाल देख। उठ। अभी ना तंग करना। अच्छा उठ, सांस बंद हो जाना। आजा भाई 1 मिनट, अभी ना तंग करना। आओ पानी पिलाएं आपको। आजा। आओ पानी पिलाएं। इसको लिफ्ट मांग के भेज दिया, इसकी तबीयत ख़राब हो रही थी, हमारी खैर है। गाड़ी लेकिन इसमें अपना कोई कमाल नहीं है। अल्लाह भला करे उस भाई का, उसने पहले उसामा को छोड़ा, फिर उसने मुझे छोड़ा। मैंने उसको बताया भाई मेरा पाँव ठीक नहीं है, और मेरा पाँव वाकई ही ठीक नहीं है। मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरा नाखून उतर चुका है। मेरा ख्याल है हॉस्पिटल दिखाना पड़ेगा भाई। हाँ दिखा देते, किसी हॉस्पिटल रोक पहले, फिर पानी पीते। मुझे बहुत पेन हो रही है, पाँव स्वेल हो रहा है मेरा अंदर अंदर ही। में देखते हैं कोई हॉस्पिटल। उफ अल्लाह, सुकून आ गया है ना। वो देख बंदर बाहर बैठा हुआ। ओए ओए यार, हॉस्पिटल ही बंद है। चल बंद, आगे चल गई। चलो सिक्योरिटी गार्ड से पूछा है कि हॉस्पिटल क्यों बंद है। उन्होंने बताया कि यहाँ जितने डॉक्टर्स हैं ना, कुछ इस्लामाबाद से हैं, कुछ लाहौर से हैं, तो ईद की छुट्टियों पे सब घर गए हैं, इसलिए हॉस्पिटल बंद है। आप स्ट्रेट चले जाएं, कलर कहार के पास एक हॉस्पिटल आपको मिलेगा जो कि खुला होगा मोटरवे चढ़ने से पहले। तो अब वहाँ जा रहे हैं। ये एक हॉस्पिटल मिला तो है, अब अल्लाह करे इनका स्टाफ बैठा हो। जी अनमैरिड जी। ये इसका लास्ट हल्के ही, ये नाखून उतारना ही पड़ेगा। हाँ ये तो आपको तकलीफ दे देना, ये देखो। पहले एक्सरे होगा पाँव का, उसके बाद नाखून उतार के तो फिर पट्टी करेंगे। 5 मिनट तक एक्सरे मिलेगा। अल्लाह करे फ्रैक्चर ना हो। मेरे पाँव पे वज़न तो पड़ रहा है लेकिन स्वेलिंग की वजह से पेन बहुत है। एक्सरे लेके फिर माइनर ओटी ऑपरेशन थिएटर जाएंगे, वहाँ से नेल रिमूव होगा, फिर ड्रेसिंग होगी, फिर निकलते हैं आगे। अल्लाह का शुक्र है पाँव फ्रैक्चर नहीं हुआ, लेकिन जो नाखून था वो रिमूव हो गया। अब 10 नाखूनों में से मेरे 9 नाखून रह गए हैं। उसके अलावा जो ड्रेसिंग है ये 2-3 दिन लगातार चेंज करनी है। पहले वज़न पड़ रहा था पाँव पे, लेकिन जब उसने ड्रेसिंग की है ना दबा के, उसके बाद वज़न नहीं पड़ रहा पाँव के ऊपर। अभी मुझे जो टेंशन है वो टेंशन सिर्फ एक ही है कि घर जाना है। अम्मा पहले ही नहीं आने दे रही थी, ये चीज़ देखेंगी परेशान अलग हो जाएंगी, और नेक्स्ट टाइम तो आने का छोड़ ही दो। 3 hours later. ओके जी, घर पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बस ठीक है, तू जा, तू बैठ मैं ऐसा ही यार, तू जा। हाँ जी क्या हुआ? देखो
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। ओ, इधर आना। चलो कुछ नहीं। ओके, अल्लाह हाफिज। हाँ जी, तू चंगा काम फड़ना है क्या साइड लो आगे आ गए हैं। कुछ नहीं हुआ। अम्मा किधर है? अंदर है। दो रखो। मम्मा, माँ जी। हाँ जी। हर मर गया क्या? कुछ भी नहीं हुआ, वो थोड़ी सी चोट लगी। चोट लगी थोड़ी सी, नाखून उतर गया। कैसे? उतार दिया उन्होंने, नाखून उतार दिया और पाँव सूजा हुआ। चीची है हाँ, चीची का नाखून उतर गया। ठीक हूँ, कुछ नहीं हुआ। आप टिकटॉक देख रहे हो बैठ के? मेरा फ़ोन बंद हो गया था। मुझे really सही बता जाना। आपकी कसम, नाखून उतर गया। हाँ, बैठ रहा हूँ, नाखून उतर गया। स्वेलिंग बड़ी हुई है, तो उसने ना ऊपर से पट्टी बड़ी दबा के बांध दिया, तो अब चला नहीं जा रहा। कुछ नहीं हुआ। आप और सदका ना उतार के भेजो मुझे। हाँ, बोलो तो सही कुछ। मुझे बिरयानी तो बंद कर, मेरे पैर अच्छा, एक मिनट। ओके यार, मैं व्लॉग को यहाँ पर एंड कर रहा हूँ। आप सब अपना ख्याल रखिएगा। आप सबसे मुलाकात होती है नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।